आज हम आपको SSDs के बारे में बता रहे हैं, नॉर्मल डिफरेंस क्या क्या होता है। ये है SATA SSD 2.5 इंची SATA SSD जो पुराने डेस्कटॉप्स पे यूज़ होती है, पुराने ट्रेडिशनल डेस्कटॉप, पुराने लैपटॉप जिसमें M.2 का स्लॉट होता ही नहीं है, उनमें हम लोग नॉर्मल SATA SSD लगाते हैं। उसके बाद में आती है M.2 SATA SSD B+M की होती है इसके अंदर, तो ये डबल कट वाली होती है। ये पुराने लैपटॉप्स में आती थी, अब ये नए लैपटॉप में नहीं आती है। अब नए लैपटॉप में आ रही है ओनली M.2 NVMe SSD जिसकी स्पीड होती है 2500 से लेके 20 Gbps तक। जो अभी तक मैक्सिमम आया है वो Gen 5 आ गया। इसके अंदर अलग अलग जनरेशन हैं। Gen 4 मैक्सिमम चल रहा है जो सैमसंग देता है V9 चिप के साथ 990 Pro 980 Pro वेरिएंट्स के साथ। अगर इन सब SSDs को आप बाय करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट buildmypc.in से खरीद सकते हैं।